Good morning, students. Open your English book. The cat sat on the mat. Page number 11. Page number 11. Okay. Sound of A. आज हम रीड करेंगे साउंड ऑफ ए. ओके, फर्स्ट आप चेक करो साउंड ऑफ ए टी एट. ओके, सी ए टी कैट, बी ए टी बैट, एफ ए टी फैट, एच ए टी हैट, आर ए टी रैट, एम ए टी मैट. ओके, रीड अलाउड एस ए टी सैड एंड पी ए टी पैड. अभी आप नीचे देखो जो मैं आपको रीड करवा रही हूँ, वहाँ पे जो वाइट कलर हाईलाइट किया गया है उनको आपने रीड करना है. ओके, देखो सैम इज लुकिंग एट हिज लिटिल फैट कैट. यहाँ पे कौन से वर्ड दिए गए हैं एटी से रिलेटेड? फैट कैट. ओके, नेक्स्ट देखो कैन यू लुक एट द लिटिल कैट टू. इसमें कौन सा आया है? कैट, CAT कैट. द लिटिल कैट इज सिटिंग ऑन अ मैट. इसमें कौन कौन से आए हैं? CAT कैट एंड MAT मैट. नेक्स्ट देखो द कैट इज वेयरिंग रेड ड्रेस एंड सैम्स पिंक हैट. तो इनमें कौन कौन से आए हैं? कैट एंड हैट. नेक्स्ट देखो द फैट कैट कैन पैट द रैट विद अ बैट. इनमें कौन कौन से आए हैं? फैट कैट, पैट, रैट एंड बैट. ओके, नेक्स्ट हु सैट राइट नेक्स्ट टू सैम. इनमें कौन सा आया है? SAT सैट. ओके स्टूडेंट, तो आप सभी बच्चों ने इन्हें अच्छे से रिवाइज करना है. ओके.